सारा क्लीन किया है। अब यहाँ पे शेडो अपना सैरलेक खा रहा है। देखो फ्रेंड्स, एंजल ने कैसे इसके कान पकड़ लिए। एंजल कान मत छोड़ना, गंदे हो जाएंगे। बड़ी मुश्किल से साफ किया आज। और आजकल इसका थोड़ा स्टमक ठीक नहीं था, तो हम एक डाइजेशन की मेडिसिन भी इसके खाने में डाल देते हैं। थोड़े से 2 घंटे के बाद हम इसको दही देंगे, दही खिचड़ी। झाड़ू लगाने के बीच बीच में घूम रहा है। अच्छा, नहीं तो कई बार तो झाड़ू पकड़ लेता है और लटकता जाता है, झाड़ू मारने नहीं देता। इसका बेडिंग मैंने अच्छे से यहाँ पे झाड़ के इसके टॉयज रख दिए हैं, बट अभी अपनी मूड से ही जाएगा। अब ये बॉल से खेल रहा है। कुत्ता बिल्ली बिल्ली सीधा नहीं हुआ, सीधा नहीं हुआ जा रहा। नहीं रुक जा मम्मी, अभी बड़ा कोट से ना अनकंफर्टेबल हुआ है। ये तो सीधा हो गया, तेरे मुंह में पड़ेगा। जानबूझ के सीधा नहीं हो रहा है, खेल रहा है अम्मी। इसका हाथ घुस गया अंदर। अच्छा, आई समझ आओ। तेरी मदद ही करना चाह रही हूँ। मदद मदद नहीं चाहिए उसको, तेरा मांस चाहिए, मांस। क्या करते हैं अपने आप जान है नहीं, गुरगुर गुरगुर ऐसे करता है जैसे खा जाएगा। नहीं नहीं, कोट के साथ खेल रहा है।